पूरा वीडियो लास्ट तक देखना। तू आज से यहीं बंद रहेगी। बहुत तेरा प्यार प्यार हो रहा है ना, देखता हूँ तुझे वरुण यहाँ से कैसे लेके जाएगा। भैया भाभी के भैया ने है ना भाभी को कमरे में बंद कर दिया और जल्दी उनकी शादी भी करा रहे हैं। अच्छा तू चिंता मत बंद कर कर, दिया अब देख भाई। मैं क्या करता हूँ। कौन हो तुम लोग? सीबीआई। सीबीआई? आपके घर की तलाशी होगी, CID वाला। चलिए अंदर चलिए। जब तक आपसे बोला नहीं जाए तब तक यहाँ से हिलिएगा मत। सर आप जाके घर की तलाशी लीजिए। तुम लग रहे हो सर एक रूम लॉक है। तोड़ दो जाके गेट। तुम कौन? भाभी आप परेशान मत हो, मैं वरुण का दोस्त हूँ। सारी प्लानिंग हो गई है, बस आपको यहाँ से भागना पड़ेगा, जल्दी चलिए। ठीक है। भगा ली गया। सर कुछ भी नहीं ऐसा मिला। नहीं करना चाहिए। देखा, मैंने तो पहले ही कहा था कुछ नहीं है मेरे घर में। सॉरी सर आपको तकलीफ देने के लिए। भाग गई भाई, वरुण! गई शादी कर ली। वरुण ले गया इसे उठा के। लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।